इसका क्या प्रोसीजर होगा? ट्रीटमेंट होता है। सीधा लेटना, सीधा सीधा लेटना। वाई ना जेब से और पर ठीक, मेकअप करवा दे लोगे सांस में ढीला छोड़े। इस साइड कर दे हाथ बाहर नीचे गहरी सांस लो, ढीला छोड़ दो। हाँ, फिर से ढीला छोड़ेंगे, छोड़ेंगे, अगेन ढीला छोड़िए, छोड़ दीजिए, एक बार और ढीला छोड़ेंगे, छोड़ दीजिए, अगेन
ठीक है, सब कुछ ठीक है, और स्ट्रेचिंग का ध्यान देना, ठीक है। प्री एंड पोस्ट दोनों। सीधे हो जाओ, सीधे होके लेट जाओ। बस बस बस, रिलैक्स रखो, पैसे रखो। खड़ा किया क्या? लेटो थोड़ी देर, गहरी सांस लो, ढीला छोड़ो, अगेन ढीला छोड़ो, हाँ धीरे धीरे उठ जाओ, चलो। सीधे लेटो। किस पॉइंट पे पेन होता है? किस पॉइंट पे? ठीक है। चलिए एक मूवमेंट करो ऊपर नीचे और पीछे ले जाओ, हाँ ठीक है, नीचे ठीक है, हाथों को ऊपर, ठीक है, तेरा छोड़ दो, रिलैक्स। दोनों हाथ सर के पीछे, क्रॉस करो, ठीक है, गहरी सांस लो। अभी इसको मूवमेंट करो, कहीं स्टिफनेस लग रही है कहीं पे आपको अभी? तो खड़े जाओ, हाँ ठीक है, हाथ को उठाओ, हाँ नीचे, ठीक है, साइड रोटेट करो, इस साइड, हाँ कहीं स्टिफनेस कर शुरू कर रही है? नहीं, यहाँ पे जो जैसे पहले होता था, जैसे पकड़ रहा था। क्रैम्प्स आते हैं तुमको, वो टाइटनेस की वजह से आते हैं, स्ट्रेचिंग प्रॉपर करो, ठीक है। और कोई एक्टिविटी और कोई कुछ नहीं बात सही। ठीक है? अच्छा, बाकी ऐसा लग रहा है जैसे ज़्यादा खींच गया क्या? वो लग रहा है तुम्हें, अभी ठीक हो जाएगा थोड़ी देर में। अनकंफर्टेबल सा लग रहा है, पेन लग रहा है? नहीं ऐसा लग रहा है खींचा हुआ महसूस हो रहा है, हाँ वो ठीक हो जाएगा। जब हमने खींचा ना तो एक्स्ट्रा कॉन्शियस हो गए, टाइट करने की कोशिश की है, वो नहीं करना चाहिए। इसी तरह में बोलते हैं सही कॉलम ढीला छोड़ो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, अभी एक तो जरूर ठीक है। नेक मूवमेंट में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? नहीं। गहरी सांस लो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, बस ठीक है, जब मत दो ठीक है।